अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सफ़ा मक्का UFI ऑटो इलेक्ट्रिशियन ट्रेनिंग चैनल में तमाम दोस्तों को खुशामदीद। मैंने एक वीडियो बनाई थी लास्ट 2-3 वीडियो से पहले के इंजन मिसफायर है जो उसके क्या क्या पॉसिबल केस हैं। तो आज ये गाड़ी देख सकते हैं जिसमें ये केबल्स लगी होती हैं, ये जो स्पार्क प्लग पे आगे हैं करंट भेजती हैं। अगर ये केबल अगर कोई शॉर्ट होगी, लीक होगी तो गाड़ी ये भी एक मिसफायर की वजह है और ये महसूस नहीं होता है हर वक्त कि इसमें लीक है या नहीं। तो ये देख सकते हैं कि ये केबल को मैंने लगाया हुआ है, ये देख सकते हैं कि ये नेगेटिव पे लगा के जैसे इसको स्पार्क कर रहा हूँ तो गाड़ी में इंजन की वाइब्रेशन शुरू हो जाती है। ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं। ये एक ऐसी प्रॉब्लम है कि जो डायग्नोज करना बहुत मुश्किल है और जिसको बारीकी के साथ जब आप गाड़ी को डायग्नोज करेंगे बिल्कुल डीपली जाके, तब ये प्रॉब्लम आप सॉल्व आउट कर पाते हैं। वरना ये सारा कुछ करने के बाद फिर भी गाड़ी कभी कभी जब आप इशारे पे खड़ी करते हैं या कहीं खड़ी करते हैं तो गाड़ी में मिसिंग होती है। ये देख सकते हैं, ये जैसे ही इधर स्पार्क ये देखें ले रही है और गाड़ी में ये इंजन में वाइब्रेशन आप देख सकते हैं। ये इसी तरह इग्निशन जो कोयल हैं, आजकल जो कोयल वाला सिस्टम आया है लेटेस्ट, ये तो ओल्ड टेक्नोलॉजी है, उसमें भी अगर आपकी कोई कोयल स्पार्क कर रही है, इस तरह लीक है, तो फिर भी गाड़ी में इंजन मिसफायर की एक वजह बनती है। ये देख सकते हैं जैसे ही मैंने ये रखा हुआ है इधर ये जैसे ही लीक होगी तो सबसे पहले आपके प्लग ख़राब होना शुरू हो जाएंगे जल्दी। जब करंट वीक होगा तो प्लग बैकफायर करना शुरू कर देंगे, तो उसके बाद फिर ये मिसिंग शुरू हो जाती है जैसे ही करंट इधर से लीक होता है। तो ये फॉल्ट था, मैंने सोचा कि आपके साथ ये शेयर कर दूं जो काम सीखने वाले दोस्त हैं, भाई हैं, ताकि कभी भी कोई गाड़ी आए मिसिंग का अगर इशू हो तो वो बारीकी के साथ ये चीज़ भी चेक कर लें। ये देख सकते हैं नेगेटिव पे लगा के कोई भी केबल, ये देख सकते हैं मैंने नेगेटिव पे लगाया हुआ है इसका एक टर्मिनल और दूसरा मैं इसके साथ स्पार्क कर रहा हूँ। ये आप वीडियो में क्लियर देख सकते हैं। ये तो जैसे ये करंट इधर से ये देखें लीक कर रहा है और गाड़ी का इंजन जो है वाइब्रेशन कर रहा है, और जैसे ही मैं छोड़ रहा हूँ तो गाड़ी ठीक हो जा रही है। ये प्रॉब्लम ऐसी होती है, कभी ये प्रॉब्लम आती है कभी नहीं आती है। आदमी सब कुछ चेंज करने के बाद भी परेशान रहता है कि गाड़ी में आखिर वजह क्या है कि इसकी मिसिंग कभी आ रही है, इधर गाड़ी ठीक होती है, कस्टमर बाहर लेके जाता है और फिर कंप्लेंट के गाड़ी की मिसिंग नहीं गई है। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। फिर मान लो एक नई अच्छी वीडियो में आपके साथ हाजिर होंगे।